हाँ जी, मेरी वीडियो में तुहाडा स्वागत है जी। अज असीं करन जा रहे हैं जी केसी की फिटिंग, जो कि ब्लू स्टार कंपनी का है। विंडो एसी है जी। ये सब तो पहला तो इसकी विंडो तो ग्रिल खोलांगे जी। ये इसका बायोडाटा है जी एसी का, जो कि 1.5 टन का एसी है जी। ये नाल स्टैपलेस है जी लिपगार्ड का। ये इसका रिमोट है जी। ये इसका फ्रंट कवर है जी। जो कि बड़ी वधिया पैकिंग की हुई आ। ये देखो जी एसी ओपन हो चुका है, नाल ही स्टैपलेजर पे है जी।